व बरकातहू आज आपके साथ होम्योपैथिक डॉक्टर मोहम्मद उमर अकबर जैन होम्योपैथिक क्लिनिक कुछ जर्नल मालूम जो होम्योपैथिक या रफायामा के लिए समझने या होम्योपैथिक के लिए समझने आपके सामने पेश करेंगे रेगुलर लाइसेंस था पंजाब हेल्थ केयर कमीशन का उसको तजदीद के लिए जो जमा कराया उसका ये पार्ट वन है उस उसमें जो जो भी मुश्किल आएंगी या उनकी तरफ से जो भी लेटर आएगा या रजिस्ट्रेशन रिन्यूअल के साथ आएगी उसे हम नेक्स्ट पार्ट टू में शेयर करेंगे मेरा जैन होम्योपैथिक क्लिनिक का जो हेल्थ फैसिलिटी है होम्योपैथिक डॉक्टर मोहम्मद उमर अकबर की तरफ से जो तमाम अपने मरीजान के लिए पेश खिदमत है जो रेगुलर लाइसेंस था वो 10 नवंबर को यानी कि अगले महीने जो है वो एक्सपायर हो रहा था तो कुछ खबरें भी थी ऐसी कि आप पी को जो है वो टेन थाउजेंड फ़ीस है दस हज़ार फीस है आप उसे जमा ना कराएं या फिर ये पहले पाँच हज़ार थी फिर दस हज़ार कर दी गई हम इस वीडियो में सिर्फ आपको एक शारतान बात कहेंगे कि उसे हम वजाहत किसी और वीडियो में करेंगे क्योंकि हमारा आज टॉपिक नहीं है कि होम्योपैथिक में कुछ काली भेड़े भी हैं जो क्वैक की शक्ल में हैं जब पंजाब हेल्थ केयर कमीशन आई जब इन्होंने आगाज किया दस ग्यारह बारह में तो उस वक़्त जो मेरे पैनल के डॉक्टर हज़रात थे जिसमें होम्योपैथिक डॉक्टर नवीद मिर्ज़ा और दूसरे होम्योपैथिक डॉक्टर जो मेरे कुलीग थे उन्होंने मुकम्मल तौर पे इसे अप्रिशिएट किया कि ये आनी चाहिए और आ, जो है वो होम्योपैथिक का एक स्टैंडर्ड बनना चाहिए और उसमें ए, हमारी सर्विसेज अच्छी होनी चाहिए मगर इसमें महकमे की तरफ से या कमीशन की तरफ से जो कोताहियां हुई या कोताहिया कर रहे हैं या वो सीख रहे हैं क्योंकि हमारे अदारे बहुत से सीख चुके हैं और कुछ सीख रहे हैं हम ये हेल्थ केयर कमीशन ने क्या सीखा या क्या नहीं सीखा उस पर हम इसलिए बात नहीं करेंगे कि ये अदारा एक वाद पाकिस्तान का अदारा नहीं है जो अभी सीख रहा है जिसे 25-30 साल लगेंगे हमारे बहुत से अदारे हैं उन्होंने कुछ ने तो सीख लिया है और बहुत अच्छे अदारों ने सीखा है उसमें खुशी होती है मुझे कि इन्होंने चले पाकिस्तान में इन्होंने कुछ सीख लिया है तो इन्होंने अभी सीखा है और सीख रहे हैं एक दरखास्त थी जो मैंने सबमिट कराई है और खिलाफ तो क्योंकि पहले दो तीन विज़िट में जो ये रिसेप्शन पे थे ये रिसीविंग इनके मैं फाज नहीं यूज़ करना चाह रहा कि रिसीविंग इनके लिए एक हौा होता था तो मैं उसकी फ़ोटो कापी नहीं कराई कि इन्होंने कौन सी रिसीविंग देनी है मगर इस दफा ये बेहतरी आई कि वो रिसीविंग देना शुरू कर दिए जिस मर्जी लेवल की हो कि एक शख्स है वो कहीं भी अपनी दरख्वास्त सबमिट कराता है पूरे पाकिस्तान में पूरे वर्ल्ड में तो उसे उसका कुछ रेफर नंबर दिया जाता है या उसे बताया जाता है कि हमने ये रिसीव कर लिया है तो इनशाला इसमें इनमें ये मैंने इस दफा देखा है कि थोड़ी सी बेहतरी आई है तो इन्होंने रिसीविंग भी दिया जो मेरे तो में नहीं थी कि इन्होंने कोई हम मुझे रिसीविंग देंगे तो इसलिए मैं कहता हूँ कि सीख रहे हैं और इन शह बीस साल में सीख जाएंगे कुछ ना कुछ तो अब हम इन्हें सिखाने के बजाय ख़ुद देखें कि हमने क्या प्रोसेस किया तो उसमें एक छोटी सी दरख्वास्त लिखी जिसका मज़मून मुख्तसर ये था कि जो अथॉरिटी थी उसे का मौजूद था कि तजदीद लाइसेंस उसमें लिखा गया कि मेरा लाइसेंस नंबर ये है और ये इस तरीक को एक्सपायर हो रहा है और मुतल डॉक्यूमेंट्स जो मतलूब हैं वो जो मैंने अपनी मालूम के साथ इसे साथ अटैच कर दिए हैं तो लिहाजा इसे तजदीद किया जाए मजदूर कोई रहनुमाई है तो वो बाय आप डॉक बाय लेटर हमें बताएं कि ये कमी है इसे आप पूरा करें जो भी है वो एक दरख्वास्त लिख दी जो एक्स्ट्रा ऑर्डनरी मैं यानि लिख के ले गया कि मुझे उसकी भी उम्मीद नहीं थी कि वो ये वसूल करेंगे क्योंकि उनकी वेबसाइट पे तजदीद के हवाले से चार लाइनों से ज्यादा कुछ नहीं लिखा ना उसमें कोई फार्म मौजूद है ठीक है ना कोई उस किस्म का तो वो पुराना ही फार्म जो लाइसेंस के लिए था उसे डाउनलोड किया है या उसे फिल किया स्टाम्प लगाए दो तस्वीरें लगाई और दो करके वो जो है वो मैंने जा के दस हजार का पे ऑर्डर लगाया और वो वहाँ पे सबमिट करा दिया अब इसमें भी थोड़ा सा इख्तिला था यूट्यूब पे भी कुछ हमारे दो सहबाब हैं जो इस किस्म की वीडियो बना रहे हैं कि ये रिक्वायरमेंट होनी चाहिए ये होनी चाहिए ये होनी, होनी चाहिए वो एक अलग इशो है क्योंकि अभी बात हो रही है सीखने सिखाने वाली जहाँ होम्योपैथिक डॉक्टर्स ने बहुत कुछ जो स्टैंडर्ड सीखने हैं इस तरह बहुत से अदारों ने भी सीखना है बड़ा कुछ तो उसका जो आसान हल है जो मैं इस्तेमाल करता हूँ वो ये है कि इनकी एक हेल्पलाइन है आप गूगल कर दें अगर आप बहुत पुराने यानी कि तैतीस दस पी टी सी एल के ज़माने के हैं और आपने गूगल भी नहीं सीखा तो आपने किसी बेटे को या दोस्त को कह दे कि इसे गूगल कर दे पंजाब हेल्थ केयर कमीशन वहाँ एक हेल्पलाइन आ जाती है ज़ीरो एट थाउजेंड जीरो जीरो कुछ इस तरह उसका नंबर है तो उस हेल्पलाइन पर आपने पाँच सात दफ़ा फ़ोन कर लेना है अब उसमें फ़ोन करने का तरीका ये है कि ये फ़ोन था आपका एक पहली कॉल पे भी मिल सकता है था आपका दसवीं बारहवीं पंद्रवीं बीस दफ़ा ट्राई करने से भी मिल सक मिल मिल जा मिल जाता है कॉल और उस पर आप अपना टू द पॉइंट हर दफ़ा एक बताएं पूछें उनसे कि सर ये मैंने तजदीद कराना है इसके साथ क्या चाहिए इसके साथ क्या चाहिए इसके साथ क्या चाहिए तसल कर लें अब बहुत से लोग इतराज करते हैं कि पंजाब हेल्थ केयर कमीशन जो है उनकी हेल्पलाइन पे रहा बड़ी मुश्किल होता है तो ये कोई पाकिस्तान में रह के अगर आप पाकिस्तान के शहरी हैं गवर्नमेंट ऑफ़ पाकिस्तान इस्लामी ज़महूरियत ऑफ पाकिस्तान में आप यूज़ टू होने चाहिए आपको बताया कि अगर पंजाब हेल्थ केयर कमीशन नहीं हमारा फ़ोन हम की हेल्पलाइन उठा रही तो बाकी इदारे भी नहीं उठा रहे ये यूज़ टू है ये इसे हम ब्लेम नहीं कर सकते कि वो नहीं उठा रहे वो कोई भी अदारा नहीं उठाता वो ट्राई करनी पड़ती है सारा दिन करते रहें कोई अगर आप बहुत ही मसरूफ़ बन दें तो कंपाउडर की ड्यूटी लगा दें कि यार तुमने जो है इसे हर दो चार पाँच मिनट बाद डायल करते रहना है जब वहाँ बेल हो या रिसेप्शन से कोई उठाया आपने फ़ौरन मेरी बात करवा देनी है तो मैंने उनसे बात कर करके तकरीबन चार से पाँच दफ़ा रहा किया और रिक्वायरमेंट पूरी की मुख्तसर आपको बताता हूँ जब सबमिट की तो उन्होंने कहा कि तजदीद के लिए तो इतनी रिक्वायरमेंट की जरूरत ही नहीं थी ये तो न्यू जो रजिस्ट्रेशन करवा रहे हैं उनके लिए है जस्ट एप्लीकेशन चाहिए और क्योंकि कुछ बात सीखने सिखाने की भी है तो अभी बहुत से स्टैंडर्ड्स जहाँ होम्योपैथिक डॉक्टर ने सीखने हैं वहाँ औरों ने भी सीखने हैं तो मैंने उन्हें कहा कि आप इसे जमा कर लें तो उन्होंने भी चले कहा ठीक है एक्स्ट्रा चीज़ें यहाँ आ रही हैं तो वो एक सबमिट कर दी है तो इन इसकी नेक्स्ट वीडियो बनाएंगे कि उस सबमिट करने के बाद क्या क्या लेटर आया या उसे उस तजदीद में क्या क्या रुकावटें आईं या नहीं आईं तो कुछ एडवाइस है जो ख्यालत होते हैं जो ख्वाब होते हैं उनकी हकीकत नहीं होती क्योंकि हमारे बहुत अच्छे अच्छे अदारे कोई किसी ने साठ साल बाद चीज़ सीखी किसी ने पचास साल बाद सीखी किसी ने पाँच साल बाद सीखी तो जो तजदीद का अमल है उसे बहुत ही आसान बनाना चाहिए तजदीद के अमल में दो चीज़ें मेरे जहन जती राय के मुताबिक हो सकती हैं कि यहां तो उस लाइसेंस को जो 10 नवंबर को मेरा एक्सपायर हो रहा है उसे एक्सपायर तो सफर कर लिया जाए और कहा जाए कि इसके बाद आपको कोई जुर्माना नहीं एक्सपायर हो गया आप न्यूटन है और उसके बाद अगर आपने अपने प्रैक्टिस को कंटिन्यू रखना है तो इससे पहले या इससे बाद में जब भी आप जमा कराएंगे उस दिन से आपका प्रोसेसिंग शुरू होगा तो यहां तो बात समझ में आती है कि डॉक्यूमेंट्स हमें जीरो से हमें कलेक्ट करना है तो यानी कि उसे शुरू से सबमिट कराने हैं अगर आप उसे तजदीद या जुर्माने की शक्ल में भी आप उस पर काम कर रहे हैं या उसमें आप इम्प्लीमेंट करते हैं तो फिर उसके प्रोसेस को सिंपल एक पे ऑर्डर सिंपल एक पुराना रेगुलर लाइसेंस जो आपको इशू है उसकी फोटो कापी और एक दरख्वास्त के तजदीद कर दें और बात खत्म अब उससे भी ज्यादा कुछ हो सकता है ऑनलाइन भी हो सकता है ठीक है तो ये सारी चीज़ें हो सकती हैं ये यानी कि ऐसे हजारों जैसे और भी होम्योपैथिक के अलावा जो कहते हैं कि ऐसा होना चाहिए ऐसा वैसा ऐसा वैसा नहीं होता हम यूज टू होने चाहिए कि हमें जहनी तौर पे तैयार होना चाहिए कि हमारे जो हम अगर जहनी तौर पे तैयार नहीं है तो समझे हम पाकिस्तान के शहरी नहीं हैं अगर हम कहीं भी जाएं तो हमें ज़ेनी तौर पे गवर्नमेंट के रिलेटेड या कमीशन या कौंसल या थाना कल्चर पटवारी कल्चर इसमें हमें यूज होना चाहिए कि देखें दो चीज़ें लगनी हैं यहाँ तो एक कायद आजम का आर्डर लगना है अगर कायद आजम का आर्डर नहीं लग रहा कोई सिफारिश लगनी है अगर शराफारिश भी नहीं लग रही तो फिर खज्जल खराबी तो है अब देखें कि कमीशन ने मेरे से दस हजार रुपया जो है वो बतौर फीस वसूल की और जस्ट एक रिसीविंग के लिए मैं कापी नहीं लेके गया बाकी आई ए टू जेड डॉक्यूमेंट्स पूरे थे तो उन्होंने कहा कि आप बाहर से फ़ोटो कापी करवा के लाएं अब फोटो कापी की मशीन तो रिसेप्शन के पीछे पड़ी है यानी कि दो रुपए की वो फोटो कापी करने को तैयार नहीं थे और बाहर जो मामलात हैं उसके बाद वो टाइम जा रहा था पाँच मिनट पहले बाद में ये ये हमारा एक यूज़ टू है हमारे यानी कि हम ये किसी हेल्थ केयर कमीशन को ब्लेम नहीं कर सकते और ना हमें करना चाहिए ये हमारे सारे तारे इसी तरह चल रहे हैं या कुछ ने सीख लिया और कुछ ने ए, सीख लेंगे तो इनशाला हम पार्ट टू बनाएंगे कि इस एप्लीकेशन सबमिट के बाद क्या हुआ और अब तक के लिए इजाज़त ने इनशाला किसी नई वीडियो में आपकी खिदमत में हाज़िर होंगे